ये एंटॉर्क का वन वे है, आप लोग देख सकते हैं। और इसका प्राइस आपका सिंगल में वन वे रहते हैं अंदर में, और इसका प्राइस जो है वो 1200 रुपीज़ है। अगर आपका बोल्ट टाइट करने से भी आपका साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व नहीं हुआ तो आपका वन वे पूरा सेंस करना पड़ेगा, तभी आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। तो हम लोग टाइट करके पहले देखते हैं, उनका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो उसको सेंस करना पड़ेगा, और साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो ऐसे ही रहेगा। तो आपका भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है, ये वन वे भी खराब हो सकता है। तो सारा पार्ट्स को खोलने के बाद हम लोगों ने पूरा अच्छे से साफ़ कर दिया है, देख सकते हैं एकदम पेट्रोल से अच्छे से साफ़ कर दिया। अभी सारा जो चीज़ है वो फिटिंग होगा, देख सकते हैं, इसको भी साफ़ कर दिया। अभी ये आपका वन वे भी आपका फिटिंग हो गया, और जो बोल्ट था उसको हम लोगों ने प्रॉपर तरीके से टाइट कर दिया है, और गाड़ी स्टार्ट भी कर दिया है। एक बार मैं आप लोगों को साउंड सुना देता हूँ।